तो गाइस यहाँ पे ये पुलिस वाला इस लड़की को पकड़े हुए होती है और तभी ये लड़की पुलिस वाले से बचने के लिए कुछ खतरनाक सा दिमाग लगाती है और यहाँ पे ये लड़की नकली सा चीज को लगा लेती है ताकि पुलिस को लगे कि ये लड़की प्रेग्नेंट है और उसको छोड़ दे। और आखिर में इस लड़की ने जो किया उसे देखकर तो पुलिस वाला एकदम से हैरान हो गया। तो उसको देखने से पहले तो भाइयों यहाँ पे ये लड़की यहाँ पे बोतल का पानी को छिड़कने लगती है और थोड़ी ही देर बाद वहाँ पे चिल्लाने लगती है और पुलिस वाला आता है और पुलिस वाला इस लड़की को प्रेग्नेंट देखकर वहाँ से छोड़ देती है।